बात करते हैं अब मध्य प्रदेश की, क्योंकि यहां जिस तरीके से कफ सिरप को लेकर अब तमाम जानकारियां सामने आ रही है, ऐसे में छिंदवाड़ा में कोलिड्रिफ कफ सिरप से मौत का आरोप है। कोलिड्रिफ कफ सिरप तमिलनाडु स्थित एक सोर्सन फार्मा कंपनी बनाती है और मौत के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने तमिलनाडु से जांच की मांग की है और तमिलनाडु एफडीए की जांच में डीईजी की मात्रा तय सीमा से इसमें ज्यादा मिली है। तमिलनाडु एफडीए ने कफ सिरप को बच्चों के लिए हानिकारक बताया है। तो वो कफ सिरप जो हम और आप आमतौर पर खांसी होने पर तुरंत पी लिया करते हैं, बच्चे बदलते मौसम में अक्सर सर्दी खांसी बुखार का शिकार जब होते हैं तो कफ सिरप जो उन्हें दिया जाता है वो कितना हानिकारक है, इसका अंदाजा आप इस लगाइए कि 1200 के करीब बच्चे जो है वो बीमार हुए हैं, कईयों की जान गई है। और अब इस पूरे मामले में जब तमाम सरकारों का एक्शन इन फार्मास्यूटिकल कंपनीज पर हो रहा है जो इस कफ सिरप को बना रही थी, तो कई चौंकाने वाली बातें जो है वो सामने आ रही है। कोलिड्रिफ कफ सिरप है जो तमिलनाडु की एक कंपनी है, सोर्सन फार्मा कंपनी ये बनाती है। और अब बच्चों की मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने के बाद हुई मौत के बाद मध्य प्रदेश की सरकार ने तमिलनाडु की सरकार से जांच की मांग की और उसके बाद तमिलनाडु की एफडीए ने जब इस पूरे मामले में जांच की तो जो डीईजी की मात्रा है वो तय सीमा से ज्यादा मिली और ये हानिकारक है बच्चों के लिए। और आपको बता दें कि दक्षिण के कुछ राज्यों में तो बच्चों के लिए जो कफ सिरप है उसे हटा भी दिया गया मार्केट से, तमाम कफ सिरप को विड्रॉ जो है वो कर दिया गया है। पल्लव हमारे सहयोगी इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। पल्लव, कफ सिरप आमतौर पर किसी को खांसी होती है तो सबसे पहला रेमेडी जो सूझता है किसी के दिमाग में वो एक कफ सिरप ही होता है, लेकिन जिस तरीके से मध्य प्रदेश और राजस्थान में ये घटनाएं हुई हैं उसके बाद इसने सबको जो है चौंका कर रख दिया है। अब इसमें जांच कैसे आगे बढ़ रही है, क्या कुछ एक्शन अब तक लिया गया है, जानकारी दीजिए। देखिए चंदन, जब से राजस्थान और मध्य प्रदेश में 12 बच्चों की खांसी के सिरप पीने के बाद से मौत हुई है, उसके बाद से लगातार जो है लोगों के अंदर चिंताएं बढ़ गई हैं, खासकर कफ सिरप को लेकर कि आखिर क्या इसके पीने के बाद वाकई लोगों की मौत हो सकती है। और जब से ये मामला सामने आया उसको लेकर तमाम जो चाहे मध्य प्रदेश की राज्य सरकार हो या फिर राजस्थान की, उन दोनों जगहों पे जांच का जो है दायरा उसको बढ़ा दिया गया और केंद्र स्तर से लगातार इसकी जो है जांच की जा रही है। जो ताजा जानकारी निकल कर सामने ये आई है कि जो मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत हुई है वहां पे जब ये मामला सामने आया तो वहां पे जो नेशनल सेंटर फॉर डिसीज कंट्रोल जो स्वास्थ्य मंत्रालय का जो अभिन्न अंग है उसने जाकर वहां पे तमाम सैंपलिंग की और तमाम सैंपलिंग करने के बाद उसने ये पाया कि वो जो वहां पे कफ सिरप है उसमें जो है जो डाइइथाइलिन ग्लाइकॉल है, जो इथाइलिन ग्लाइकॉल, जो दोनों हानिकारक केमिकल हैं वो नहीं पाए गए थे। उसके बाद जो है ये जो मध्य प्रदेश एफडीए है उसने करीब जो है 13 सैंपल लिए थे और 6 सैंपल जो है वो लिए थे सीडीएसईओ ने। उन 6 सैंपलों में वो हानिकारक केमिकल नहीं मिला, लेकिन जो एफडीए ने सैंपल लिए थे उसकी 3 की रिपोर्ट आई और तीनों में ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। इसके बाद जो है मध्य प्रदेश सरकार ने तमिलनाडु सरकार से ये मांग की कि वहां पे जो ये कंपनी है कांचीपुरम में उसकी जांच की जाए। उसकी वजह ये थी क्योंकि जो बिल्कुल पल्लव, तो लगातार कई खुलासे अब इस पूरे मामले में हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। एक और बड़ी खबर इसी से जुड़ी आपको बता दें, कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में अब एक्शन में राज्य सरकारें नजर आ रही है। मध्य प्रदेश सरकार ने बड़ी कार्रवाई की और मध्य प्रदेश में कोलिड्रिफ सिरप की बिक्री पर बैन लगा दी गई है। जांच रिपोर्ट आने के बाद यह एक्शन लिया गया है। साथ ही मुख्यमंत्री मोहन यादव की तरफ से कहा गया है कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। तो सरकार अब एक्शन में नजर आ रही है और ऐसे तमाम कफ सिरप पर बैन जो है वो लगाया जा रहा है। अनुराग द्वारी हमारे सहयोगी इस खबर के ऊपर तमाम जानकारी साझा करने के लिए हमारे साथ जुड़े। अनुराग, चौंकाने वाले तमाम जो मामले सामने आए कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की बीमार होने की और उसके बाद कुछ बच्चों की इसमें जान भी गई है। अब मध्य प्रदेश सरकार कैसे जांच की दिशा को आगे बढ़ा रही है और जो दोषी हैं उन पर कार्रवाई किस स्तर तक पहुंचेगी? देखिए, मुझे कुछ वक्त दीजिए ताकि मैं क्रमवार तरीके से बता पाऊं। और सबसे बड़ी बात, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि 9 नहीं 12 बच्चों की मौत हुई है जो हमारी जांच में पता लगा है। 2 और बच्चों के नाम दिव्यांश यदुवंशी और दूसरी जूदा यदुवंशी, ये भी दोनों नागपुर रेफर किया गया था, लेकिन इनका नाम जो बच्चों की मौत हुई है उसकी सरकारी लिस्ट में फिलहाल नहीं है। अब जो सबसे बड़ी बात है, जैसा आपको हमारे सहयोगी बता रहे थे, ऐसा नहीं है। दरअसल मध्य प्रदेश सरकार ने 1 तारीख को ही तमिलनाडु सरकार से गुजारिश की थी कि आप जांच कीजिए और उन्होंने छुट्टी के बावजूद 24 घंटे में ही जांच रिपोर्ट देकर बता दिया कि डीईजी यानी डाइइथाइल ग्लाइकॉल की मात्रा
48.6% पाई गई है और उन्होंने पूरे राज्य में इस पर बैन कर दिया। साथ ही साथ पुदुचेरी और ओडिशा को भी कहा कि अगर यहां से कोई दवाई गई है तो इसको रोक दीजिए। लेकिन मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल लगातार पहले दिन उन्होंने क्लीन चिट दे दी थी कि कफ सिरप का कोई रोल नहीं है। कल भी उन्होंने कहा कि 3 सैंपल की जांच रिपोर्ट आ गई है, इसमें कफ सिरप की कोई भूमिका नहीं निकली है। लेकिन अब जब तमिलनाडु सरकार की रिपोर्ट को उद्धृत करके हम रिपोर्टिंग करने लगे हैं तो आज सुबह ड्रग कंट्रोलर मध्य प्रदेश के उन्होंने चिट्ठी लिखी है और कहा है कि पूरे राज्य में इस कफ सिरप को बैन किया गया है। इसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का भी बयान आया है। लेकिन कितना दुर्भाग्यपूर्ण है कि जब तक ये सरकारें हरकत में आती और जब तक वो कफ सिरप को क्लीन चिट देती रहती तब तक 12 बच्चों की मध्य प्रदेश में मौत हो चुकी है। और अनुराग, इस खबर को प्रमुखता से हम दिखा भी रहे हैं और लगातार आप तमाम जानकारी जब ग्राउंड जीरो से इकट्ठा कर रहे हैं तो उसका असर अब सरकार के एक्शन में नजर भी आ रहा है। बहुत शुक्रिया फिलहाल आपका हमारे साथ तमाम जानकारी साझा करने के लिए। छिंदवाड़ा में बीमार 8 बच्चों में से अब 7 की हालत नाजुक बताई जा रही है। नागपुर में बीमार बच्चों का इलाज जो है इस वक्त चल रहा है। छिंदवाड़ा में अब तक 9 बच्चों की मौत हो चुकी है। इसमें अपडेट अभी अनुराग द्वारी हमारे सहयोगी ने दिया कि जो मृतकों का आंकड़ा है वो 12 हो चुका है। तो इसको अपडेट हम आपको बता के कर दें कि जो मृतकों का आंकड़ा है वो मध्य प्रदेश में 12 जो है वो अब पहुंच चुका है। निहारिका हमारी सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी है तमाम जानकारी साझा करने के लिए। निहारिका, अभी अनुराग ने बताया कि कैसे जो वहां के स्वास्थ्य मंत्री हैं वो कल तक ये कहते नजर आ रहे थे कि कफ सिरप की कोई गलती नहीं है, क्लीन चिट उन्होंने तमाम उन कंपनियों की दी जो कफ सिरप को बना रहे थे। एनडीटीवी ने जब प्रमुखता से जो तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट है उसको दिखाया, उसके बाद अब आज चिट्ठी लिखी गई है। बिल्कुल, देखिए आप सही कह रहे हैं, आज चिट्ठी लिखी गई और उसके बाद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भी मध्य प्रदेश में कोल्ड्रिफ्ट सिरप जो है उसे बैन कर दिया। लेकिन एक बड़ा अपडेट हमारे पास ये है कि मृतकों का आंकड़ा 9 नहीं है, उससे ज्यादा है और उसका क्या सबूत है हमारे पास वो तक हम दिखा रहे हैं। देखिए ये जो इस वक्त मेरे पास एक फाइल है, ये फाइल निहारिका, मुझे जानकारी मिली कि आपके साथ कुछ परिवार के सदस्य मौजूद हैं जो इस पूरे मामले में पीड़ित है, जरा उनसे भी बात करने की कोशिश कीजिए। जी बिल्कुल, दिखा रही हूँ, मैं वही बता रही हूँ जी। बिल्कुल, देखिए ये 7 साल के बच्चे की रिपोर्ट है। यहाँ पर कोल्ड्रिफ्ट सिरप उसको प्रिस्क्राइब किया गया था डॉक्टर प्रवीण सोनी के द्वारा। ये 17 अगस्त की फाइल है और 17 अगस्त की उसकी तबीयत जो बिगड़ी थी उसके बाद उसको कोल्ड्रिफ्ट सिरप दिया गया। सिरप देने के बाद उसकी हालत और बिगड़ी और किस तरह से उसने ये पूरी अपनी मौत की कहानी देखी और उसके बाद जिस तरह से उसकी हालत बिगड़ी वो बताने के लिए हमारे साथ उसके माता पिता भी मौजूद है। सर, क्या दिन था वो और क्या तारीख थी जब दिव्यांश की हालत बिगड़ी, उसके बाद आप उसको डॉक्टर के पास लेकर गए और कैसी स्थिति थी उसके बाद जो उसको कोल्ड्रिफ्ट सिरप दिया गया? 16 अगस्त की बात है मैम, उसको नॉर्मल बुखार आया था। 17 अगस्त को प्रवीण सोनी सर को दिखाए, उन्होंने 2-3 दिन की वो सायरप और टैबलेट दिए तो उसको कोई सुधार नहीं आया, बुखार चढ़ता उतरता था। तो 20 तारीख को फिर ले गए प्रवीण सोनी के पास, तो उन्होंने यही सायरप दिया था कोल्ड्रिप 20 तारीख को। 21-22 को पिलाए तो 22 तारीख की रात को 12 बजे के बाद उसको उल्टी आना चालू हो गई जी। तो हमने घबराहट के मारे उसको 23 तारीख को छिंदवाड़ा लेके गए। वहाँ छिंदवाड़ा में जीएम श्रीवास्तव ये ने रात भर विवांता हॉस्पिटल में भर्ती रखा। 24 तारीख को बच्चे की यूरिन आना बंद हो गई तो उन्होंने सीधा नागपुर रेफर कर दिया कॉलर्स हॉस्पिटल में। जी, क्या बच्चे जो वो मृतक बच्चे हैं जिनकी लिस्ट जारी की है शासन ने, क्या उसमें इसका दिव्यांश का नाम है? नहीं है मैम उसमें। आप लोगों ने मांग की कि नाम जोड़ा जाए या बताई जाए जानकारी? हाँ बिल्कुल। आप कह रहे थे सबसे पहला प्रकरण ही इस बच्चे का है, सबसे पहला मामला ही इसका है। सबसे पहला मामला यही आया। न्यूज में दिखाए कि बच्चों की लिस्ट आ रही है मरने वालों की, तो हमने भी बच्चों का नाम देखा तो बच्चे का नाम नहीं आया, इसलिए हम फिर सरकारी अस्पताल गए परासिया, वहाँ पे बोले कि हमारा बच्चे का नाम नहीं आ रहा है। उसके बाद ये कार्रवाई हुई है। जी बिल्कुल, देखिए आप देख रहे हैं सबसे पहला मामला था इनका और सबसे पहला मामला जो है वो 17 अगस्त से था। जानकारी के मुताबिक शासन के अनुसार 24 अगस्त से मामले खुले थे, लेकिन ये 17 अगस्त का मामला था। उनकी माँ भी हमारे साथ है। मैम, जब उसको कलर्स अस्पताल लेकर गए नागपुर में भर्ती किया, उसकी स्थिति कैसी थी? क्या कारण हुआ कि डायलिसिस पर बच्चे को लेकर आना पड़ा? उल्टी बंद नहीं हो रही थी उसकी, बार बार कर रहा, जो भी पानी भी पिलाएं तो वो भी पलटी कर दे रहा था, दूध भी या पपीता बोले डॉक्टर ने वो भी दी तो वो भी पलटी ही कर रहा था, इसलिए उसको यूरिन नहीं आ रही थी तो फूलन आ रही थी शरीर पे। जी, किस तरह से उसका डायलिसिस शुरू हुआ था? हर घंटे कितनी देर तक, हर दिन कितने घंटे हो रहा था? पहले दिन 1 घंटे का किए थे, दूसरे दिन 1.5 घंटे का, फिर
2 घंटे का, फिर नेक्स्ट डे 2.5 घंटे का, 3 घंटे का, ऐसे करके टाइमिंग बढ़ाते गए और डायलिसिस भी क्या चला। शासन के द्वारा या शासन के से कोई व्यक्ति यहाँ पर आया, कोई अधिकारी आया, किसी ने आपसे जानकारी जुटाई? नहीं, कोई नहीं आया। बाहर के ये आशा कार्यकर्ता आई थी, उन्होंने पंचनामा बनाया और लिख के ले गए, लेकिन ऊपर की कोई टीम नहीं आई हमारे यहाँ, ना कोई स्वास्थ्य विभाग का अधिकारी आया जांच पड़ताल के लिए। इनका कहना है कि घर घर जाकर लोग जांच कर रहे हैं, घर घर जाकर अधिकारी भी जांच कर रहे हैं, लेकिन कोई आया नहीं, कोई नहीं आया मैम। जी बिल्कुल। देखिए, तो आप देख रहे हैं, फाइल हमारे पास है। यहाँ पर आप देखेंगे कोल्ड्रिफ्ट सिरप बच्चे को प्रिस्क्राइब किया गया था। 2 से 3 दिन तक कोल्ड्रिफ्ट सिरप दिया। उस सिरप के बाद उसकी हालत बिगड़ी। अगले डॉक्टर ने वो सिरप हटा दिया था, उसे कोल्ड्रिफ्ट सिरप नहीं दिया गया, लेकिन स्थिति इतनी बिगड़ी कि उसको नागपुर रेफर किया गया। 26 तारीख से 1 अगस्त तक रोज उसका 26 अगस्त से 1 सितंबर तक रोज उसका डायलिसिस हुआ। आखिरी बिल्कुल निहारिका, और आप तमाम उन माता पिता से बात भी कर रही हैं जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है, और अपने आप में ये मामला जो है वो बेहद संजीदा मामला है कि आखिर इतने बच्चों की मौत हुई और प्रशासन जो है वो कहां गायब रहा। उसके बाद जब खबर हमने दिखाई, उसके बाद अब मुख्यमंत्री का बयान जो है इस पर सामने आया। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी इस खबर से जुड़ी हम तक साझा करने के लिए।